नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में हम सैमसंग एलईडी टीवी में आवाज न आने की समस्या को हल करना सिखाएंगे। शुरू करने के लिए वॉल्यूम बढ़ाने वाला बटन दबाएं। अगर टीवी बाहरी उपकरण से जुड़ा है तो उसका वॉल्यूम चेक करें। अगर स्क्रीन पर वॉल्यूम बार या अंक नहीं दिखते तो ऑडियो सेटिंग्स देखें। तो सेटिंग्स में जाएं, ध्वनि चुनें, ध्वनि आउटपुट चुनें, फिर टीवी स्पीकर चुनें। अगर आवाज सुनाई दे रही है पर साफ नहीं है तो जांच करें। रिमोट पर मेनू या होम बटन दबाएं। सेटिंग्स पर जाएं, सहायता चुनें, स्वनिदान चुनें, ध्वनि जांच शुरू करें चुनें। अगर समस्या मिलती है तो ऑडियो सेटिंग्स रीसेट करें। तो सेटिंग्स में जाएं, ध्वनि चुनें, विशेषज्ञ सेटिंग्स चुनें, ध्वनि रीसेट करें चुनें। अगर कोई समस्या नहीं मिलती तो सिग्नल की ताकत जांचें। तो सेटिंग्स में जाएं, सहायता चुनें, स्वनिदान चुनें, सिग्नल जानकारी चुनें और जांचें। स्थिर सिग्नल के लिए ताकत 20 dB से ज़्यादा होनी चाहिए। इन चरणों से सैमसंग एलईडी टीवी में आवाज़ की समस्या हल करें।